भोला, एक जिज्ञासु गाय का बच्चा, तितलियों का पीछा करते हुए खेत से दूर निकल गया। वह अनजाने में एक हवाई अड्डे पर पहुंच गया और सीढ़ियों को पहाड़ समझ बैठा। किसी के रोकने से पहले वह सीधे एक हवाई जहाज में चला गया। अपनी थकान के कारण भोला खाली सीट पर बैठकर सो गया। हवाई जहाज उड़ान भर गया और आसमान में उड़ने लगा। कई घंटों बाद भोला जागा और देखा कि हवाई जहाज लैंडिंग कर रहा है। उसने खिड़की से बाहर देखा और भ्रमित होकर म्याऊं किया। सभी यात्री चौंक गए। हवाई अड्डे की पुलिस दौड़ी आई और एक गाय के बच्चे को जहाज में देखकर हैरान रह गई। भोला को गिरफ्तार कर लिया गया, लेकिन असल में वह तो सिर्फ एक झपकी लेना चाहता था, पर किसी ने झरिया भोला को भी सब्सक्राइब नहीं किया।